From St. Joseph's College, Allahabad. Thereafter, I did my graduation from IIT Delhi in electrical engineering. Post that, I did a job as a management consultant in Mumbai for about a year. And then I picked up my preparation from 2020. As I said, this was my first attempt, and thankfully, I was able to crack this examination in this attempt itself. Okay. So, how did you define your UPSC journey? Like, what were the mistakes and takeaway according to you? I think if I were to define my UPSC journey, it would be something that I would call as strategic, because when I started the plan, I had 9 months in hand, considering that the exam was supposed to be held in June. And I created a plan, so to say, 3-month plan for each step. And one of the pitfalls that I think, or maybe, you know, the, if you could say failures, was that I thought that I would have to stick 100% to the plan. And that is something that typically does not happen. There are distractions. There are always, you know, other things that let you to not follow that plan 100%. But what's more important is that you keep on improvising and you keep coming back to the main thing, which is that at the end of the day, before the exam, you have to be prepared. And one of the most crucial things about this preparation is the mock tests. So be it the prelim stage, be it even the main stage or even the interview stage, you have to ensure that you give sufficient tests. So in the prelims test, for example, in the prelim stage, I gave around 50-60 mocks. In the second stage, again, I gave around 30-40 mocks. And in the third stage, I gave 4-5 mocks. So I think that's very important that one needs to realize and needs to focus upon. So Shivam, has around 300 days are left for the UPSC PSC 2023 and 1 month for the main. So anything you want to suggest for the beginners as well as to the people who are giving mains this year? So firstly, for the people who are attempting this year's mains, that is to be there in about a month, I'll say that wrap up your optional. And if you haven't already given tests, give tests. At the same time, even for GS, figure out a strategy to attempt the papers for GS or even for your optional. Figure out a strategy to attempt the paper within time. Because if you're not able to attempt all the questions, then believe me, you're out of the race already. Also, ensure that you're able to go through the basic materials that exist. For example, if you're following a particular current affairs material, go through that at least once or twice so that you're aware of the basic things that are going on in news. And focus specifically on essay and ethics, right? Because these are the game changers. These are what would differentiate you from the other candidates. So if these are something that you have put on the back burner, it's time to sort of, you know, bring them back up and start focusing on it again. For those who will be writing, let's say in the next attempt, I think at least till December, if I were to say, focus on these subjects, for example, ethics, essay, and your optional, you may take it up to February also. At the same time, you can obviously keep revising the static books that are there, which obviously are required for prelims. Moving forward from January or February, you can get into a full prelims mode. Start giving a lot of mocks and analyzing as to, you know, where do you lag? Is it static portion? Is it the elimination part where you're not able to eliminate options? So I think that is something that you need to look forward to. Okay. So, Shivam, looking into the uncertainty of this exam, according to you, it is necessary to have any plan B, or one can entirely devote 3 to 4 years on this preparation? Actually, yes. Given that I always understood the unpredictability of the exam, my initial aim of joining, you know, a profession in management consulting was actually based on this. So even though I worked only for a year, but my job profile, my previous internship experiences, etc., were a good plan B, and they were obviously molded enough in order to ensure that, God forbid, if my selection didn't happen,
I would have the opportunity to go back into the private sector. Obviously, there are other opportunities as well. A lot of people go for higher studies. You have MBA. Recently, a lot of people are going for social work. So master in social work is one of the opportunities that people are taking up, because it, at the end of the day, it helps you work in the development sector, which works very closely and in parallel with the with the government administration. So if you have some sort of interest there, you can go for that as a backup as well. And then there are other government exams also, which keep on happening in parallel. Although one of the things that I notice is that, given that this is an exam where you require a complete focus, focusing on other exams at the same time might be a little distraction. So you have to choose the exam that you're appearing for very carefully, so that at the end of the day, your focus for this exam doesn't get, affected. So as you told that the three subjects like the aesthetics and optional is the key to score good marks in the mains. So any comprehensive strategy you want to suggest for ethics and then for aesthetics? So I think ethics, a lot of people say that they've read, there are multiple books, etc. And there are a lot of notes also. My strategy towards ethics, given that I had limited time, was not to go through multiple books or voluminous books and notes. I had a simple strategy. I had the notes of a couple of my seniors, which are very concise. I modified those notes according to myself, based on my own examples, from my life, etc. And then I read those notes multiple times. I can, and therefore, my entire strategy in ethics was to write as much as I could. So I used to write the case studies that have come in the previous years. I wrote visions, tests for ethics. I wrote forum IS tests for ethics. And after that, again, I wrote a couple of other ethics case studies examples. And I think that is something that was crucial, because studying ethics is not easy. It's not difficult, but writing it is. And then again, if you were to say, I think it's a common consensus that ethics is one of the most, lengthy papers that you have in this entire exam. So you have to figure out a strategy from day one itself when you're attempting mocks at home, that you're able to finish the paper in time. There'll be long case studies. How do you read them so that you're able to grasp the actual issue? Maybe the ethical issue, the ethical dilemmas, and yet not spend too much time just reading them. I think those are a couple of things that one needs to focus on for ethics. For essays specifically, I think given that we have this general awareness, etc., one is able to find the content. The major aspect is about structuring that content. And for that, I think this is something that's general knowledge now, that before writing the essay itself, take 15 to 20 minutes to make a rough strategy. What kind of content do you want to include? Try to make it as diverse as possible across various dimensions. And again, practicing would help. Just theorizing all of these things would not. So practice at least, 10 essays before the exam. And I think working on the feedback from learned educators would also help. So guys, moving to you, I'm opening the floor to all of you. You can raise your hand and unmute your mic and ask me any question if you have. Ms. Amrita, if you have any doubt, Amrita Singh. Amrita, Rohit. Good morning, sir. Thank you very much for giving your precious time to us. Sir, I am beginner. Sir, मुझे newspaper पढ़ते समय बहुत problem हो रही है. जैसे for example, मैं न्यूज पेपर पढ़ रहा हूँ तो मुझे बार बार वर्ड का मीनिंग सर्च करना पड़ रहा है. फिर एक दिन कैसे कैसे हो भी जाता है, उसमें 3-4 घंटा लग जाता है. फिर अगले दिन मतलब रिवाइज भी नहीं हो पाता है. सर इसको कैसे हैंडल करना है? आप कौन सा न्यूज पेपर पढ़ रहे हैं रोहित? सर द इंडियन एक्सप्रेस पढ़ रहे हैं. अच्छा, तो आई थिंक इसका मेन एक वही है कि आप जब इंडियन एक्सप्रेस पढ़ रहे हैं ना, तो साथ साथ आप एक काम करिए कि आप रात को जैसे राउज का डीएनएस आता है या कोई भी, और देयर आर मल्टीपल इंस्टीट्यूट्स दैट गिव वीडियोस राइट उस डेली उसका, तो आप वो देख सकते हैं. उसको आप देखेंगे ना तो आप अपना तो आप पढ़ लीजिए, जो आपको डाउट है वो आप लिख लीजिए. मे बी आप उसको सर्च मत करिए उसी समय पे,
आप सारे डाउट्स लिख लीजिए जो आपको समझ में नहीं आए, एंड देन यू गो थ्रू दोस वीडियोस जो आती हैं, ठीक है, वहां से होपफुली आपके आधे से ज्यादा डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, और उसके बाद जो बाकी बचे हुए होंगे वो आप एक बार में इंडिकेटेड वे में बाद में कर लीजिएगा वीडियो देखने के बाद. आई थिंक उससे आपका प्रोसेस थोड़ा सा स्ट्रीमलाइन होगा. एज एंड व्हेन यू कीप डूइंग इट, आपका मेन एम मुझे लगता है कि इंडियन एक्सप्रेस में 45 मिनट से ज्यादा आपको नहीं लगना चाहिए पढ़ने में. छोटा पेपर होता है तो उसमें आप 30 मिनट में भी पेपर खत्म कर सकते हैं. डोंट गो टू मच अबाउट यूजिंग वर्ड्स एंड कीवर्ड्स. कीवर्ड्स को आप एग्जाम के लिए रखिए. अभी आप बस ये कोशिश करिए कि आपको जनरल जिस्ट समझ में आ रही है. अगर आप इस कोशिश में रहेंगे कि आपको हर एक लाइन समझ में आ रही है कि अच्छा ऑथर ने ये लाइन क्यों लिखी है, या ऑथर से ऑथर इस लाइन के पीछे क्या समझना चाह रहा था, तो आई थिंक दैट इज नॉट द पर्पस ऑफ रीडिंग द न्यूज़पेपर. द पर्पस ऑफ रीडिंग द न्यूज़पेपर इज टू अंडरस्टैंड द जनरल आइडिया. जैसे अगर आप देखते हैं तो एडिटोरियल्स में कभी कभी कुछ लिखा होता है एंड देन बीच में थोड़ा स्निपेट लिखा होता है, या इवन हेडलाइन लिखी होती है. मोस्ट ऑफ द टाइम्स आपकी हेडलाइन ही आपका जिस्ट है. एंड अगर आपको वो समझ में आ रहा है, अगर आप हेडलाइन को और मैटर जो कंटेंट है वो रिलेट कर पा रहे हो, दैट इज मोर देन इनफ फॉर द पर्पस ऑफ यूपीएससी एग्जामिनेशन. हेलो, गुड मॉर्निंग सर. सर एक्चुअली मैंने 2022 में प्री का एग्जाम दिया था, तो उसमें मैंने टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट किए थे, लेकिन उसमें मेरे मार्क्स अच्छे आ रहे थे. जब मैंने एग्जाम दिया तो वहां पे फिर मेरे मार्क्स एकदम लैग कर गए, जिसकी वजह से मैं मतलब प्री फेल हो गई. तो अभी ये नहीं समझ में आ रहा है, 2023 में एग्जाम देना है, मेरा साथ में ऑप्शनल भी चल रहा है. अब ये नहीं समझ में आ रहा है कि अभी पूरा मैं मेंस पे फोकस करूं या फिर प्री पे फोकस करूं, साथ में लेके चलूं, कैसे करूं, कुछ समझ नहीं आ रहा. नहीं, जैसा कि मैंने पहले ही बताया आपको, अभी आप मेंस पे फोकस कर सकते हैं. मतलब आई थिंक यू शुड गिव लाइक 70-30, 60-40 करके आप टाइम डिवीजन कर सकते हैं, ठीक है. तो अभी आप 60-70% अपने मेंस को दे सकते हैं, जहां आप एथिक्स ऑप्शनल इन सारी चीजों को रैप अप करें. साथ में आप 40% दे सकते हैं. व्हाट आई मीन बाय 40% इज की जो आपकी बेसिक बुक्स हैं, राइट, उनको खत्म करिए, जो आपके बेसिक नोट्स हैं, जो हिस्ट्री ओरिएंटेड, वाइल ठीक है देर आर सर्टेन इन्फॉर्मेशन जो आपको अभी शायद ना याद रहे, बट आप उन बुक्स को पढ़ते रहिए, आप किसी तरह से उनको रिवाइज करते रहिए एंड साथ साथ करंट अफेयर्स करते रहिए. सो उससे क्या होगा कि जब आप फरवरी या जनवरी में फुल फ्लेज्ड प्रीलिम्स उठाएंगे तो आपके लिए इट वोंट कम आउट एज समथिंग न्यू, राइट. आप चीजें भूले नहीं रहोगे एंड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन प्रीलिम्स, बिकॉज वहां पे स्पेसिफिकली आपको इन्फॉर्मेशन काफी सारी रिकॉलेक्ट करनी पड़ती है. तो सर एक्चुअली मुझे लगता है कि एनसीईआरटी पे प्री के लिए ज्यादा फोकस करना चाहिए क्या? फोकस ऑन एनसीईआरटीज, यस. फोकस ऑन द स्टैंडर्ड बुक्स, जैसे आपकी अगर स्पेक्ट्रम हो गई या शंकर आयस हो गई या आपकी पॉलिटी लक्ष्मीकांत हो गई, इकोनॉमिक्स के लिए जो भी आपका रिसोर्स होता हो, तो आई थिंक वो एक चीज है जो आपके जो भी आपने एक लिस्ट बनाई होगी, राइट, जो जिसको आप जो बुक्स से आपने स्टार्ट किया होगा, कीप डूइंग दोज बुक्स. अगर आपने पढ़ी नहीं है अभी तक वो बुक्स, तो आप पहले उन बुक्स को कंप्लीट करिए, बिकॉज वो और ज्यादा इम्पोर्टेंट है. Thank you, sir. Good morning, everyone. Sir, I want to ask about your strategy about optional. अच्छा, तो मेरा ऑप्शनल सोशियोलॉजी था, क्योंकि मेरा जो बीटेक है वो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से था, तो आई नीडेड सम हेल्प, सो आई जॉइंड अ कोचिंग. ऑनलाइन कोचिंग थी ये, तो मैं अपने घर से ही कर रहा था अटेंड. पहले मैं ऑनलाइन क्लासेस देखता था, फिर देन आई स्विच टू रिकॉर्डेड क्लासेस, बिकॉज उसके बाद मैं यू नो आई कुड स्पीड इट अप टू एक्स और 2x और 3x जो भी. माय एंटायर एम वाज टू इंश्योर कि पहले मैं जो भी क्लास में सर नोट्स करा रहे हैं वो हाथ से लिखूं, देन मैं उसको सप्लीमेंट करूं बाय रीडिंग अदर बुक्स, जैसे नितिन सांगवान की आती है, हरलोम्बोस्ट की आती है, तो उनसे मैंने कुछ कुछ स्निपेट्स हैं जो ऐड कर लिए. एंड देन आई यूज टू कन्वर्ट दीज नोट्स टू ऑनलाइन नोट्स ऑन अ डेली बेसिस. सो मैं इसमें सब कुछ पूरा का पूरा टाइप नहीं करता था, मैं इसमें क्रिस्प नोट्स टाइप करता था, विच वुड बी समथिंग जो मुझे आगे मेंस के समय या आगे रिविजन के लिए काम आते. तो इन दैट वे मैं अपने आप से ही स्ट्रक्चर कर लेता था उन नोट्स को. तो ऑनलाइन नोट्स को ट्रांसफर करने में मुझे थोड़ा टाइम लगा, बट इट वॉज हेल्पफुल फॉर मी, बिकॉज आखिरी में मुझे रिविजन में काफी आसानी हो गई थी. साथ ही साथ मैंने काफी सारे टेस्ट भी लिखे थे, तो मतलब जहाँ पे मैंने ज्वाइन किया था वहां पे वीकली आंसर राइटिंग होता था और उनको चेक किया जाता था. आफ्टर दैट आई ऑल्सो ज्वाइन अ टेस्ट सीरीज जिसमें मैंने अराउंड 10-12 टेस्ट लिखे थे. सो दैट वाज आल्सो हेल्पफुल सोशियोलॉजी में स्पेसिफिकली. सर मैंने आपका एक वीडियो देखा था, उसमें आपने बहुत अच्छा बताया था कि प्रीलिम्स के लिए हिस्ट्री का 1979 से हम लोग को जितने भी ऑप्शन उसमें दे रखे हैं उस पर नोट्स बनाना चाहिए.
सो सर क्या आप बता सकते हैं कि क्वालिटी और इकोनॉमिक्स के लिए उसके लिए क्या करना चाहिए? सो टिपिकली आप अगर पैटर्न देखेंगे तो क्वालिटी और इकोनॉमिक्स में वैसा करने की जरूरत नहीं है. आई मीन इफ यू हैव इनफ टाइम यू कैन डू दैट, बट अगर आप पेपर की डिमांड देखेंगे तो वैसी जरूरत नहीं है. ठीक है, आप पॉलिटी देखेंगे तो पॉलिटी इज टिपिकली गेटिंग कवर्ड फ्रॉम आपका जनरल सोर्सेज, जैसे लक्ष्मीकांत हो गया. इकोनॉमी आप देखेंगे तो अगेन वेरी जनरल सोर्सेज लिंक चीजें आती हैं कि अच्छा कुछ तो ठीक है, जैसे ब्रेटन वुड्स से क्वेश्चन आए थे इस बार. तो आप व्हाट यू कैन डू इसके ब्रेटन वुड्स के लिए स्पेशली ब्रेटन वुड्स की वेबसाइट्स पे जाइए. वहां पे आपको कुछ पढ़ना नहीं है, बस देख लीजिए कौन सा इनिशिएटिव किसका है. अच्छा IMF की ये 10 इनिशिएटिव्स हैं या वर्ल्ड बैंक के ये इनिशिएटिव्स हैं. आई थिंक वो आपको एग्जाम के मतलब पेपर से रिलेट करके ही आपको अपने नोट्स बनाने पड़ेंगे. हिस्ट्री में स्पेसिफिकली ये चीज हो रही थी, ये एक पैटर्न था. सो आई डिड दैट, आई मीन आई कुड नॉट डू दैट, आई डिड इट ओनली फ्रॉम 2000. बट अब आप अगर चाहो तो आप और पीछे से कर सकते हो, बट आई डोंट थिंक बाकी सब्जेक्ट्स के लिए ऐसा करने की कोई आवश्यकता है. और सर रॉन्ग ऑप्शन को एलिमिनेट कैसे करते हो, आप कुछ स्किल बता सकते हैं कि अभी मैं बिगिनर हूं तो कैसे उसके लिए प्रिपेयर करूं? आई थिंक रॉन्ग ऑप्शन के लिए सबसे बेस्ट थिंग इज अबाउट प्रैक्टिस. मतलब ऑनेस्टली देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल. ठीक है, देर आर वेज जिससे लोग बोलते हैं कि हाँ आप ओनली को एलिमिनेट कर सकते हो, नन को एलिमिनेट कर सकते हो, एंड मोस्ट ऑफ द टाइम दैट डज हैपन. बट देयर विल बी क्वेश्चंस जहां पे प्रॉब्ली दिस रूल डज नॉट वर्क. यू हैव टू टेक दीज रूल्स विद अ पिंच ऑफ सॉल्ट, राइट? आप मान लीजिए कोई चीज लिख रहे हैं तो आई थिंक वो एक जनरल सेंस आता है. फॉर एग्जाम्पल आई विल गिव यू एन ऑप्शन, राइट? मैंने जैसे इस बार जब हमारे ईयर का प्रीलिम्स था तो उसमें आया था कि विच ऑर्गेनिज्म यू नो हेजेस इटसेल्फ और प्रोटेक्ट्स इटसेल्फ. तो उसमें एक तो पैंगोलिन था, वो विजन के PT365 से था. एक था हेजहॉग. अब हेजहॉग मुझे पता नहीं था, बट आई न्यू दैट हेज मींस प्रोटेक्शन, राइट? तो मुझे लगा कि ओके देन हेज मींस प्रोटेक्शन, देन प्रोबेबली दिस ऑल्सो कुड बी एन ऑप्शन. सो आई वेंट विद पैंगोलिन एंड हेजहॉग एंड दैट टर्न्ड आउट टू बी करेक्ट, राइट? सो दोज आर गेसेस टिपिकली जो आप थोड़ा स्मार्टली ले रहे हो. आप अलग अलग चीजों को रिलेट कर रहे हो. फॉर एग्जाम्पल एक फ्रांसिस जेवियर वाला क्वेश्चन आया था. आई वॉज एबल टू रिलेट इट बिकॉज समवेयर इन क्लास 7th वन ऑफ माई टीचर्स वॉज मैंशनिंग अबाउट फ्रांसिस जेवियर एंड आई थिंक हिज सिमेट्री इन गोवा. एंड वहां से मैं कुछ कुछ एलिमिनेट करके लेके आया था. दैट आई डिडंट गेट दैट राइट. इवेंचुअली वो आंसर मेरा गलत हुआ था. बट इट्स अबाउट हाउ यू रिलेट दैट क्वेश्चन और हाउ यू इवेंचुअली डू थिंग्स, राइट? सिमिलरली एक सवाल आया था एनवायरमेंट में, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, मॉस्किटोज को कौन सा प्लांट कंट्रोल कर सकता है. देयर इज लेमन ग्रास, देयर आर अदर थिंग्स एज वेल. आई वेंट फॉर लेमन ग्रास बिकॉज आई फेल्ट कि एंड दिस इज समथिंग दैट माइट साउंड वेरी आई डोंट नो ऑफ द चार्ट, बट आई हैव सीन यू नो हिट्स एटसेट्रा जो सारी चीजें होती हैं आपका आता है मॉर्टीन और ये सब चीजें स्प्रेज. सो आई हैव सीन वन ऑफ देम हैविंग सम सिट्रस एलिमेंट्स. And I felt that lemongrass, lemon hai, lemon might have some citrus elements. So I went for that and it turned out to be correct. One of my other friends, he had this awareness. So a question triclosan ka aaya tha. And he was able to answer it correctly because somehow he had read jo close-up ka toothpaste aata hai. Usme piche he must have read it somewhere ki it includes triclosan. And he was able to do it right. So I think different awareness, knowledge, या even आपका खुद का static knowledge से भी जो कि सबसे ज्यादा important होता है, आप static knowledge से भी eliminate करके चीजों को सही कर सकते हैं. Aliver, you can ask your question. हेलो सर, मेरा क्वेश्चन है कि सर स्पीड कैसे बढ़ाएं, चाहे आंसर राइटिंग में हो या फिर टेस्ट में हो, क्वेश्चंस कंप्लीट नहीं होते. और प्रिपरेशन में भी अगर हम एक टॉपिक को पकड़ते हैं कि एक घंटे में करना है, वो बहुत ही पढ़ते पढ़ते बहुत टाइम ले जाता है. वैसे मेरा क्वेश्चन है कि स्पीड कैसे बढ़ाएं? देखिए, अगर आप पढ़ने की बात कर रहे हैं तो डू नॉट फिक्स unreasonable limitations or expectations, है ना? तो अगर आपको है कि आपको कोई पर्टिकुलर टॉपिक ज्यादा समय से लग रहा है, बट अगर आप उस ज्यादा समय में उस टॉपिक को अच्छे से कर पा रहे हैं, प्लीज टेक मोर टाइम देन यू नो फिनिशिंग इट यू नो हाफ हार्टली. तो वो तो आपको सेट करना पड़ेगा. आपको जितना समय लग रहा है उतना समय लीजिए, पर अच्छे से कीजिए. एज कमिंग टू आंसर राइटिंग का स्पीड, आई थिंक जब मैं भी अलग अलग से करता था, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं दिन के 2-3 सवाल लिखता था तो 7 मिनट की जगह मुझे 8-10 मिनट लग जाते थे. ठीक है,
बट वट मैटर इज कि जब आप 3 घंटे का पेपर लिख रहे हैं उसमें आप कैसे कर रहे हैं, और उसमें करने का एक स्ट्रैटेजी जो मैंने अपनाई थी जिसके बाद आई वॉज एबल टू कम्प्लीट ऑल माई पेपर इन टाइम वॉज दिस, दैट पहले ना मैं 10 नंबर वाले 5 सवाल करता था. वो 5 सवाल वो होते थे जिसमें आई न्यू एवरी थिंग, फॉर एग्जाम्पल जिसको मैंने पढ़ रखा था, जिसमें मेरे पास कंटेंट ऑलमोस्ट मेरे दिमाग में रेडी था. तो इनको करने में मुझे टाइम कम लगता था बट आई ऑल्सो न्यू वॉट टू राइट, तो मैं इनको थोड़ा ज्यादा ज्यादा भी दे देता था क्योंकि मुझे इनमें बेस्ट नंबर लाने थे बिकॉज आई न्यू देम. उसके बाद मैं बाकी 10 नंबर वाले बाद में अटेम्प्ट करता था. आई वेंट स्ट्रेट टू द 15 मार्कर, और उन 15 मार्कर में भी ऑल्सो आई वेंट टू दोज जो मुझे बेस्ट आते थे. तो मैंने पहले से ही ना वो रीडिंग टाइम में मैं टॉप 5 सिलेक्ट कर लेता था 10 मार्कर में भी और 15 मार्कर में. तो फिर मैंने इसमें भी इंस्टेड ऑफ गिविंग देम 11 मिनट्स मैं इनको 12 और 13 मिनट दे देता था बिकॉज इसमें आई न्यू मटेरियल, आई न्यू कंटेंट एंड आई कुड राइट फास्टर ऑल्सो, तो मैं ज्यादा कुछ लिख सकता था इसलिए मुझे इसमें ज्यादा नंबर भी मिलते थे. देन आई वेंट टू थर्ड राउंड जिसमें 15 मार्कर के बाकी 5 क्वेश्चंस थे. उसमें आई हैड लेसर कंटेंट, आई न्यू यू नो ज्यादा आता नहीं था मुझे या कुछ चीजें मिसिंग थी, तो इसमें मैं फॉन्ट बढ़ा लेता था एंड एट द सेम टाइम आई यूज टू एंश्योर कि मैं 9 to 10 मिनट्स में करूँ इंस्टेड ऑफ 11 मिनट्स. देन आखिरी में मेरे पास 20 से 25 मिनट बचते थे जिसमें मैं वो बाकी 10 नंबर वाले क्वेश्चन करता था जिनमें मुझे कम आता था और एट द सेम टाइम यू नो आई वॉज नॉट सो श्योर अबाउट थिंग्स. सो दैट्स हाउ यू प्रायोरिटाइज द क्वेश्चंस दैट यू आर अबाउट टू अटेंड राइट. आपके बेसिस पे डिफरेंशियल एलोकेशन करिए टाइम का एंड बेसिस दैट फिर आप उस पेपर को कंप्लीट करिए. सर इनिशियली जब हम टेस्ट लिखना शुरू करते हैं इनिशियल स्टेज में होते हैं तो कौन से चीज पे ज्यादा ध्यान देना चाहिए, टाइम पे खत्म करने पे या कंटेंट पे या वैल्यू एडिशन पे या तीनों चीजों पे साथ हो पाएगा? जब आप इनिशियली लिख रहे हैं ना, मतलब आई थिंक पहले जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उस प्रैक्टिस के समय तो आपका काम ये कि आप पहले सीखे कि आंसर राइटिंग करना कैसे है. स्पीड इज नॉट दैट पैरामाउंट राइट. आफ्टर अ वाइल जब आप यू नो लिख रहे हैं काफी समय से लिख रहे हैं तो ना वो आपका सेकेंड नेचर बन जाता है लिखना उस समय. उसके बाद यू कैन वर्क ऑन स्पीड ठीक है. तो वो अपने आप जब आप स्पीड में भी लिखेंगे ना आप आंसर उसी तरीके से लिखेंगे जो आप प्रॉब्ली आई मीन मे बी नॉट इन द बेस्ट हैंड राइटिंग एंड मे बी कुछ चीजें चेंज रहेंगी बट कुछ फंडामेंटल्स कुछ बेसिक्स आपके आंसर में हमेशा रहेंगे ठीक है. कि आपको पता रहेगा कि हाँ इसमें आपको डायग्राम बनाना ही बनाना है, दैट इज वैल्यू एडिशन राइट. सो अगर आप वो शुरुआत पे आप फोकस करेंगे देन इफ यू फोकस ऑन टाइम तो मेरे ख्याल से दैट्स बेटर बिकॉज अगर आप पहले दिन से ही टाइम पे फोकस करने लगेंगे ना आप कंटेंट अच्छा होगा ना आपका प्रेजेंटेशन अच्छा होगा. सो आई थिंक टेक योर टाइम पहले, बाद में फिर आप टाइम के साथ एडजस्ट कर सकते हो स्पीड वाइज. सर यही चीज टेस्ट में भी लागू होता है, मतलब पहले कंटेंट और स्ट्रक्चर पे ध्यान देना है टेस्ट में भी या डेली आंसर राइटिंग में? तो आप डेली आंसर राइटिंग आप जैसे ही करोगे ना तो आप इवेंचुअली पहले 1-2 टेस्ट में आपके पेपर छूटेंगे. मेरे साथ भी हुआ था पहले 2-3 टेस्ट मेरे छूटे थे. आई वाज ऑलवेज यू नो मिसिंग आउट ऑन एटलीस्ट 20-30 मार्क्स ऑफ क्वेश्चंस बट इवेंचुअली मैंने रियलाइज किया कि आई एम एबल टू राइट आंसर एंड देन आई फॉलोड दिस स्ट्रैटेजी. तो आप बस ये देखिए कि आप ये स्ट्रैटेजी कब अपनाना चाहती हैं ठीक है. जब भी आप वो स्ट्रैटेजी अपनाएंगे जो मैंने बताई आपको ये 4 राउंड वाली इसमें भी जब आप उसको अपनाएंगे तो प्रॉब्ली आपको हेल्प होगा. थैंक यू सर. थैंक यू. Also, guys, I want to mention that if there is any disruption in meeting, we can join through the same link. Shivam, we can continue for the next 30 minutes, na? Or there is any time? I think 15 to 20 minutes should be fine. Okay. So someone is asking regarding your revision strategy. My revision strategy. Okay. So, specifically for my prelim strategy, I think I've posted this on my Telegram group as well. A couple of my senior, our singular batch 2019. So he had this revision document for standard books. Jisme there are the entire book, you know, Lakshmikant, Spectrum, they have been converted into meaningful tables as well as questions. So what I used to do was after having read the books at least, you know, 1 to 2 times, I used to revise it through this revision document only. So I would go there, I would see if there is a particular question and if I know the answer to this particular question. If I did, I would move on to the next. If I didn't, I would open the book, go to that particular chapter and see what's the answer, right? So I did that for mostly all of the standard books. Coming to sociology specifically, sociology, I just read my notes a couple of times
they've been well structured. So I would just see, okay, today I have to probably revise family and kinship, and maybe next day I'll revise, marriage. So that was my strategy for that. Guys, any other doubt you have? Sorry, sir, just a second. Sir, yeah, Rohit, go ahead. Yes, sir. Sir, मैं भी बिगनर हूँ तो मैंने क्या किया था स्टार्टिंग में, मैंने स्पेक्ट्रम और लक्ष्मीकांत एक साथ पढ़ना स्टार्ट किया था, लेकिन हुआ क्या 15 दिन बाद मैं कुछ कुछ चीज भूल जा रहा हूँ. सर, इसे कोई सिस्टमेटिक तरीका क्या है जिससे सब्जेक्ट हम लोग को पढ़ना चाहिए, मतलब कैसे वे में कितना दिन पढ़ना चाहिए, कितने घंटे पढ़ना चाहिए? स्पेक्ट्रम इन इटसेल्फ इज अ बुक जहाँ पे आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है एंड टिपिकली याद नहीं रहती है. आई माइसेल्फ वाज स्ट्रगलिंग टिल द लास्ट डे, राइट. What is important is that आप उसमें लगे रहें, मतलब कि आप 5 से 6 बार 7 बार उसको रिवाइज कर लें. मेरी स्ट्रैटेजी यही थी कि मैं एक सीक्वेंस बना रखा था कि पहले चलिए मान लीजिए मैंने इस महीने मुझे पॉलिटी रिवाइज करनी है, साथ में एक सेकेंड स्लॉट रहेगा जिसमें लेट से मैं एक कोई लाइटर सब्जेक्ट रिवाइज करूंगा, ठीक है. सो मैं हमेशा एक हैवी सब्जेक्ट और लाइटर सब्जेक्ट को रिवाइज करके साथ में लेके चलता था. सो अब अगर मैं मान लीजिए स्पेक्ट्रम रिवाइज कर रहा हूँ तो मैं उसके साथ कोई हैवी सब्जेक्ट नहीं रिवाइज करूंगा जिसमें बहुत सारा इन्फॉर्मेशन रखने का है, राइट. सो आपको उस हिसाब से मैनेज करते हुए चलना पड़ेगा कि लेट्स से स्पेक्ट्रम इन इटसेल्फ टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम, राइट. वो आप 5 बार भी पढ़ेंगे ना तो देयर विल बी इन्फॉर्मेशन जो शायद आपको नहीं याद रहेगी. एंड यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट दिस हैपेंस विद एवरीबॉडी, इट्स नॉट जस्ट यू, राइट. इवन मतलब देयर हैव बीन टॉपर्स जो आपको बताएंगे कि आप कितनी बार भी वो बुक पढ़ लें देयर वुड बी सम इन्फॉर्मेशन जो नहीं याद रहेगी, एंड दैट इज टोटली फाइन. As long as there be some other information that you are able to remember, ठीक है. Best thing यही है कि आप tables etc. है, timeline है, कुछ basic able to bypass them, then you're good, right? So अपने end पे आप यही कर सकते हैं कि आप revise कर सकते हैं, and बाकी मतलब this is what I used to tell myself as well when I was not able to recollect some certain thing that I have read this 5 times, 6 times. If I'm able to, recall this in the exam, it's fine. If I am not, then it's not really my fault. My fault would have been that I did not study it or I did not revise it, right? But if I have, and given there's a lot of stress and tension in the exam as well. So, कई बार ऐसा होता है कि आप silly mistakes भी कर आते हो जो चीज आपको हमेशा से याद होती है. So, don't be too hard on yourself for that. Right. Thank you, sir. You are asking something. गुड मॉर्निंग सर. हाय, गुड मॉर्निंग सर. मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं एक बिगनर हूँ, अगर मैं एनसीईआरटी रीड कर रही हूँ और उसमें कुछ पॉइंट है, जैसे अगर मुझे और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो इन्फॉर्मेशन मैं सर्च करूँ, तो वो ये तो नहीं होगा कि मैं एक्स्ट्रा एफर्ट ले रही हूँ और टाइम ज्यादा वेस्ट कर रही हूँ उसमें? नहीं सर, टिपिकली आई विल टेल यू व्हाट एनसीईआरटी इज. मैंने भी जब स्टार्ट की थी, आई स्टार्टेड विद ज्योग्राफी. NCERTs are a very crisp form of notes, ठीक है. उसको आप ऐसा समझिए कि NCERT किसी एक प्रोसेस को एक लाइन में समझाता है, एंड देयर इज अ लॉट ऑफ चांस कि आपको प्रोसेस शायद समझ में ना आया हो. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जाके उसको समझे, बिकॉज NCERT की एक लाइन में देर आर लेट्स से 4 to 5 इंटरप्रिटेशन एंड मीनिंग्स. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, और जो आप ये कर रहे हैं दैट्स अ गुड थिंग कि आपने, अगर आपको कोई चीज समझ में आ गई है फेयर इनफ, अगर नहीं समझ में आई है आप जाके उसको चेक करिए, रिसर्च करिए और समझिए. बट यू हैव टू एंश्योर दैट आप उसको बगल में उस लाइन के लिख लें या कहीं तो आप लिख लें, ताकि जब आप दोबारा उसको रिवाइज करने जाए देन यू डोंट हैव टू अंडरटेक द सेम एफर्ट ऑफ रिसर्चिंग अगेन, ठीक है. तो आप अगर कुछ भी नया इन्फॉर्मेशन आपको मिल रहा है रिगार्डिंग रिलेटेड टू पर्टिकुलर सेक्शन और समथिंग, आपको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि आप उसको लिख लें कहीं पे, वरना आपका फिर से पूरा टाइम उस नई इंफॉर्मेशन को ढूंढने में जाएगा. यस सर. और अगर मैंने एक रीड मार ली है एनसीईआरटी की, तो मुझे कितनी मल्टीपल रिविजन्स करनी होगी उसकी? 5 to 6 times? सी देयर आर नो फिक्स्ड पैटर्न्स एज सच. तो मतलब मैंने, जैसे मैं आपको बताऊं, इकोनॉमिक्स की मैंने 2 बार ही रिवाइज की थी, पॉलिटिकल साइंस की 1 बार भी नहीं रिवाइज की थी, ज्योग्राफी की मैंने 3-4 बार रिवाइज कर ली थी, एंड हिस्ट्री की भी मैंने आई थिंक 2 बार पढ़ी थी, उसके बाद मैंने नोट्स अपने नोट्स में ऐड कर लिया था, उसके बाद मैंने वो बुक दोबारा नहीं खोली.
तो आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आप जैसे टेस्ट दे रहे हो तो टेस्ट पे आपको लग रहा है क्या कि अगर जैसे फॉर एग्जांपल आई यूज्ड टू गिव फोरम के एनसीईआरटी टेस्ट्स राइट, आप वो टेस्ट दीजिए अगर आपको दिख रहा है कि आप यू आर एबल टू परफॉर्म डिसेंट इन दोस टेस्ट देन दैट इटसेल्फ इज अ रिविजन राइट, तो फिर आपको दोबारा वो बुक खोलने की जरूरत नहीं है। बट ऐसे मुझे दिखा था कि मैं हिस्ट्री के टेस्ट में आई वॉज इन डूइंग वेल सो आई वेंट बैक टू दोज बुक्स आई रेड देम अगेन मार्क थिंग्स एंड टुक आउट सम इंपॉर्टेंट जेस्ट एंड आफ्टर दैट आई वॉज एबल टू डू वेल ऑन दोज टेस्ट अगेन। तो आई थिंक आपको वो टेस्ट के थ्रू चेक करना पड़ेगा कि मतलब why are you reading it, why are you revising it, you're revising because maybe you're weak in a particular section, maybe because you're not able to retain something, but if you are well versed with that particular thing then why do you have to read it 5 times if you can do it only in 2 times right, there is limited time and you need to ensure that you you know make the best of your time. Okay, thank you sir. Also you know like a 2.5 minutes is left in this meeting. So we will join through the same link to continue this doubt session for the next 15 to 20 minutes. Hello. Yes, Aditi, go ahead. Good morning, sir. Sir, mera question ye hai, suppose agar main morning mein polity complete karti hu ya economics complete karti hu and then evening mein jab main uski answer writing karna start karti hu mujhe kuch bhi recall nahi ho pata और ऐसा लगता है कि मेरा माइंड ब्लॉक हो गया है एक फर्दर मतलब एक फर्दर पॉइंट के आगे वो सोच ही नहीं पा रहा है और डिस्पाइट द फैक्ट दैट मैंने पॉलिटी एंड इकोनॉमिक्स एटलीस्ट 7-8 times रिवाइज में कर चुकी हूँ बट आई गेस जिस हिसाब से मैं पढ़ रही हूँ ना शायद वो गलत है क्योंकि मुझे कुछ भी अंडरस्टैंडिंग पूरी हो रही है टॉपिक की लेकिन लिख नहीं पाती हूँ। देखिए अगर आप मेंस के लिए देखें अगर सर कॉल डिस्कनेक्ट हो गई थी आई वाज नॉट एबल टू लिसन टू एनीथिंग शिवम योर माइक इज ऑन म्यूट या सो व्हाट आई वाज सेइंग वाज कि देखिए अगर आप पॉलिटी की बात करें तो प्रोबब्ली आप पॉलिटी लेट्स से लक्ष्मीकांत से पढ़ रहे हैं। लक्ष्मीकांत टिपिकली इज वेरी प्रीलिम्स ओरिएंटेड मतलब वहां से आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी यस बट नॉट सो मच फॉर मेंस राइट। तो मैं मेंस मैं आपको बताता हूँ मैंने पॉलिटी के आंसर्स लिखने का तरीका कैसे वो किया कि मैं पुराने टॉपर्स के आंसर्स देखता था पहले मैंने क्वेश्चंस देखे मैं आंसर लिखता था मे बी द फर्स्ट आंसर दैट आई रोट वाज नॉट सो गुड राइट फिर मैंने देखा कि इन्होंने क्या लिखा हुआ है एंड देन आई अंडरस्टूड दैट टिपिकली आपको ना उसमें फैक्ट्स का इतना वो नहीं है जैसे अगर मान लीजिए आप वो इट्स ऑल अबाउट अंडरस्टैंडिंग फॉर एग्जाम्पल लेट्स से इफ आई से व्हाट आर द इश्यूज इन जुडिशरी Can you give me 5 issues in judiciary? You can easily give me 5 issues in judiciary, right? Because that is general awareness. That is basically analysis. So, aap batayenge mujhe pending cases hain, poor infrastructure hai, maybe poor quality of outcomes hai, speedy disposal nahi hai, etc., etc. Poor judge vacancy hai, poor personnel hai. Ye sari cheeze ho gayi na. And then you can talk about the collegium system as well. So, yahan pe aapne apni cheezon ko link kar diya static portion se, jo ki collegium wali cheez ho gayi jaise. Theek hai? तो आपको वहां पे सोचना है कि व्हाट इज द क्वेश्चन आस्किंग रादर देन ट्राइंग टू सी कि हैव यू रेड इट इन अ पर्टिकुलर बुक। मेंस में ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप खुद से एनालाइज करना सीखें। अगर आप इस बेसिस पे जाएंगे कि ये आपने पढ़ा है या नहीं पढ़ा है देन बिलीव मी यू वुड नॉट बी एबल टू आंसर क्वेश्चंस बिकॉज मेंस इज नॉट अबाउट मेमोराइजिंग इट्स देयर आर फैक्ट्स एटसेट्रा जो कि आप वैल्यू एडिशन के लिए कर सकते हैं बट व्हेन इट कम्स टू राइटिंग द आंसर वहां पे आपका एनालिसिस ज्यादा मैटर करता है एंड वो एनालिसिस आप As and when you proceed, वो analysis की speed आपकी बढ़ जाएगी over time. So you start doing that from day one, आप answer writing करेंगे तो आपको दिखता रहेगा कि हाँ आप analyze करके लिखिए maybe आपको ज्यादा time लगेगा 15 minutes लगेंगे मेरे साथ हुआ था ये but then वो analysis की speed भी आपकी बढ़ जाती है but don't think of it in a way that ये मतलब apart from history of course मतलब history is one history art and culture जो GS1 में आता है वहां पे फिर भी analysis के साथ आपको facts quote करने पड़ते हैं ज्यादा because That is how history is.
बट वेन इट कम्स टू यू नो पॉलिटी या इवन इकोनॉमी, आप वहां पे खुद से एनालाइज कर सकते हो, और वो एनालाइज करके स्टैटिक पोर्शन का वहां पे सिर्फ इतना काम है कि आप वहां से रेलिवेंट कीवर्ड्स डालो अपने एनालिसिस में, दैट्स इट. उसके अलावा आई डोंट थिंक देयर इज एनी पॉइंट ऑफ यू नो लक्ष्मीकांत इनटू मेंस एटसेट्रा. सर हाउ टू डेवलप दिस एनालिटिकल थिंकिंग पर्टिकुलरली फॉर द पॉलिटी इन जीएस2? तो आई थिंक व्हेन यू हैव टू डू दिस, आप ऐसा करिए कि आप जो मेंस के आंसर राइटिंग है ना, आप विजन के टॉपर्स की जो आंसर स्क्रिप्ट है वो देखिए, क्वेश्चंस देखिए और खुद से आंसर लिखिए, एंड देन आप देखिए कि उन्होंने कैसे लिखा हुआ है, ठीक है, उनके आंसर्स को रीड करिए और फिर आप समझिए कि उन्होंने टेक टाइम ऑन दैट आंसर, और आप समझिए कि आप किस हिसाब से सोचते कि आप भी इस पर्टिकुलर आंसर पे आ सकती थी. तो आप जब वो थिंकिंग बनाएंगी ना टॉपर की तरह कि अच्छा ओके यस दिस इज पर्टिकुलर समथिंग दैट अगर मैंने इस हिसाब से सोचा होता तो ये पॉइंट तो मेरे दिमाग में आ ही गया होता, राइट. When you do that repeatedly for over a month or 2 months, वो आप develop कर लोगे. Also, Aditi, I want to add one point over this. After going through the topper scopy, you can see whether you lacked or the content or something else. तो उससे आपको idea हो जाएगा कि कहाँ पे lack कर. तो वो ये कर सकते हैं. This is very excellent idea. Any other doubt, Nisha, Mansi, Bhavna? Rohit, you asking something? Also, so yes, I want to ask, what would you suggest to deal with the ethics questions regarding quotation? Regarding quotation, I think I developed a strategy that, you know, first of all, you give an introduction to that particular listing, you know, whatever meaning that you have, right? And then multiple strategies have come across, you know, based on feedback from different mentors that I've had in different test series. But typically how it used to happen was that I used to attempt quotations wale questions at the last. So I had very little time. So what's important is ki pehle aap uska meaning bataiye, theek hai? Aap uske kuch personality ke examples de dijiye, agar aapko aa raha hai. Aap uske real life examples de dijiye. Then try to relate it to the current context. And that would be a good you know body as well as a conclusion also, because वहां से फिर आप futuristic aspect दे सकते हैं उस quotation का कि कैसे उस aspect से आपके जो current issues हैं world में, मतलब it could be professional issues, it could be you know बड़े issues also, आप वो खत्म कर लेंगे. I think वो एक important चीज है. And then आप उसमें कोशिश करिए कि आप उसमें values etc को लेके आए. So if a particular quotation has you know कुछ values जो relate कर सकती हैं तो आप उसको लेके आए. जैसे अगर मान लीजिए महात्मा गांधी का कोई कोट है तो उसमें आप उनके कॉन्सेप्ट ला सकते हैं, राइट. यू कैन टॉक अबाउट द सिंस दैट ही हैज टॉक्ड अबाउट और मे बी द वैल्यूज दैट ही हैज टॉक्ड अबाउट अहिंसा एटसेट्रा. तो अगर आपको उन पर्टिकुलर पर्सन के बारे में पता है कि उन्होंने कैसे यूज किया, तो आप वो भी एक चीज है जो कर सकते हैं एट द एंड. ऑल्सो शिवम, अकॉर्डिंग टू यू व्हाट आर द डूज एंड डोंट ऑफ द यूपीएससी यू वांट टू सजेस्ट? I think coming to do's, strategize, right? Have a full-fledged strategy beforehand. Malab, it could be rough, but don't, you know, go just, you know, without any strategy. Second, give a lot of tests across all the stages, you know, mocks, etc. Third, focus on revision and limited content, right? एंड अगर आपका वो लिमिटेड कंटेंट रहेगा तभी आप रिवाइज कर पाएंगे, तो बहुत ज्यादा इधर उधर आपको जाने की जरूरत नहीं है. एक न्यूज़पेपर हमेशा रखिए, इंडियन एक्सप्रेस हो या हिंदू, उसको आप थ्रू आउट पढ़ते रहिए. मतलब कुछ ऐसे सवाल आए थे इस बार जो मुझे पता है कि अगर मैं शायद आखिरी वीक में भी पेपर पढ़ रहा होता तो आई वुड हैव बीन एबल टू डू बेटर. एंड अगेन द अदर एस्पेक्ट इज फोकस ऑन योर ऑप्शनल, मतलब ऑप्शनल को आप निगलेक्ट मत करिएगा. कैसे आपने चूज किया है वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है. Coming to don'ts, I think taking time out is fine, but don't stretch that time कि आप फिर preparation में आ ही नहीं पा रहे हैं, ठीक है. Distraction के means को हटा दीजिएगा, ठीक है. जो भी आपका social media etc होता है, you need to tackle that. Then जो आप और क्या नहीं करना चाहिए वो यही है कि
अगेन आप मल्टी एक ही चीज को आप मल्टीपल जगहों से पढ़ रहे हैं तो दैट इज समथिंग दैट यू शुड नॉट डू. ठीक है, एक जो मेजर चीज रहती है वो ये रहती है कि आपको लगता है कि मैं और पढ़ लेता हूँ उसके बाद प्रॉब्ली टेस्ट दूंगा. अगेन अ पिटफॉल दैट वन शुड नॉट गो फॉर. In my friends group, some of my friends were preparing for last 3-4 years and they were studying really hard, and I noticed that they couldn't able to clear the prelims given that they study for at least 10 hours and they are and wo lag raha tha 3 saal se prepare kar rahe hain and 2023 would be my first attempt. So main kya cheez karu so that my prelims mein स्ट्रक ना हो, मतलब जो लोग इतना पढ़ रहे हैं कंटिन्यूअसली उनका जो प्रिलिम्स नहीं हो पा रहा है. तो आई हैड दिस डिलेमा मायसेल्फ. मेरे भी कॉलेज के दोस्त थे कई लोग जिनका सेकंड अटेम्प्ट था या थर्ड अटेम्प्ट था एंड आई नो दे हैव बीन स्टडीइंग हार्ड. सो माय पॉइंट वाज टू मतलब आई रीच्ड आउट टू देम एंड आई आस्क्ड देम दिस क्वेश्चन कि टेल मी दिस व्हाट एग्जैक्टली आई ये पर्सनली आपका रिपोर्ट अगर आप उनसे पूछ सकते हैं कि मैंने उनसे पूछा कि भाई क्या दिक्कतें हैं वेयर इज इट दैट यू आर गेटिंग स्टक. तो वहां से मुझे कुछ 2-3 फीडबैक आए वो यही थे कि देखो आपने पढ़ लिया है पास्ट ईयर के क्वेश्चंस वो करो. ठीक है, वहां से ही पहली चीज आई. दूसरी चीज ये आई कि एनश्योर करो दैट एग्जाम में आप 90 के ऊपर अटेम्प्ट करके आ रहे हो. ठीक है, उन मतलब फॉर एग्जाम्पल उनका मेजर इशू ये होता था कि दे थॉट दैट दे go and attempt around 90 plus but eventually they ended up attempting only around 75-80 questions max jiski wajah se around 1 ya 2 number se hi unka chhod jata tha. So I knew for a fact jab maine apna paper dekha tha ki I will attempt no matter what, mera first attempt hai and let's say even if I don't clear prelims then it won't be a big deal. So I took that chance, I attempted around 92 questions, right, and I got a score of around 108 in prelims. So, and this was my first attempt itself. So, I think वही एक important चीज है कि आप mocks दीजिए. आप पहले समझिए कि वो mocks देते हैं तो कैसे देते हैं, किस तरह से उनके scores आ रहे हैं, तो क्या test में अच्छे आ रहे हैं but exam में अच्छे नहीं आ रहे हैं, अगर वो हो रहा है तो ऐसा क्यों हो रहा है. तो थोड़ा सा अगर उन्होंने ये खुद analysis कर रखा है then it might help. अगर उन्होंने ये खुद एक analysis नहीं कर रखा है then that's a problem for them as well. सो इन दैट केस बहुत ज्यादा आप इस चीज को मत सोचिएगा कि अगर किसी का 3 साल से नहीं निकल रहा है तो मेरा पहले बार में कैसे निकल जाएगा. आई बीन देयर एंड हेंस आई कैन एडवाइज यू देयर कि आप बस स्ट्रेटजी पे फोकस करिए एंड ये कोशिश करिए कि आपकी क्या गलतियां हैं या आपके दोस्तों की क्या गलतियां हैं जिसकी वजह से वो स्टक कर रहे हैं. एंड इफ यू कैन एंश्योर कि आप वो सेम गलतियां ना करें आई थिंक यू कैन सेल थ्रू प्रीलिम्स एज़ वेल. सर जब हम मॉक कर लेते हैं प्रीलिम्स के लिए और उसके बाद हमें क्या स्टेप्स फॉलो करने चाहिए? सपोज आउट ऑफ 100 हमारे 50 ठीक है 50 रॉन्ग है देन अब आगे क्या करें? तो मैं ये मैं फॉर एग्जांपल 4 राउंड्स में करता था प्रीलिम्स के पेपर अटेम्प्ट. पहला राउंड जो मुझे एग्जैक्ट आता है, सेकंड जिसमें 2 एलिमिनेट हो गए, थर्ड जिसमें 1 एलिमिनेट हो गया और फोर्थ जिसमें मुझे कुछ आता नहीं था बट आई यूज्ड टू अटेम्प्ट रैंडमली. सो जब मैं एंड आई यूज्ड टू अटेम्प्ट देम विद डिफरेंट पेंस. तो जब मैं देखता था तो मैं समझने की कोशिश करता था कि किस राउंड में दिक्कत हुई है. राइट, फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट राउंड में 5% या 10% से ज्यादा गलतियां हुई हैं, दैट मींस मेरे स्टैटिक में दिक्कत है. राइट, सो आई नीड टू गो एंड रिवाइज द स्टैटिक पार्ट. अगर मेरा सेकंड उसमें दिक्कत है देन आई नीड टू अंडरस्टैंड कि मेरा एलिमिनेशन पोर्शन में दिक्कत है. ठीक है, और एलिमिनेशन में भी किस सब्जेक्ट में दिक्कत है. राइट, तो देन आई विल सी कि अच्छा क्या यहाँ से कोई जनरल रूल निकल के आ रहा है जो मैंने फॉलो किया एंड इट फेल्ड, या कोई जनरल रूल था जो मैंने नहीं फॉलो किया फॉर एलिमिनेशन दैट फेल्ड. राइट, सो थर्ड में भी आपको सेम चीज करनी पड़ेगी कि यू नीड टू फिगर आउट कि भाई एलिमिनेशन क्यों गलत हो रहा है या गेस वर्क क्यों गलत हो रहा है. राइट, उस तरह से राउंड बाय राउंड मैं एनालिसिस करता था अपने एक्यूरेसी पे एंड आई इम्प्लीमेंटेड दिस इन द एग्जाम एंड आई गॉट ऑलमोस्ट द सेम एक्यूरेसी अक्रॉस राउंड दैट आई यूज्ड टू गेट इन माय मॉक्स. तो मेरे ख्याल से इम्पोर्टेंट यही है कि ये चीज करिए. अपार्ट फ्रॉम दैट जो आपका गलत सवाल है उसको आप पढ़ लीजिए दोबारा से ताकि आप अगर वो दोबारा सवाल आता है although UPSC question repeat नहीं करता है mock से but just in case आता है तो आप उस चीज को दोबारा गलत ना करें. right, so I think those are a couple of things that you can keep in mind and एक document बना लीजिए जहां से आपको ये सारे जो inferences मिलते हैं analysis से आप उसको note करते रहें ताकि every other day you go and attempt the paper again वो document आप पढ़ लें पहले ताकि आप वो दोबारा mistakes ना करें next paper में. sir
सर जो क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं क्या उनके नोट्स बनाने चाहिए तो या जस्ट वहीं पे अंडरलाइन कर देंगे? ऑनेस्टली मैं सब कुछ पीडीएफ में करता था अपने लैपटॉप पे, तो मैं बस हाईलाइट कर देता था, मैंने नोट्स नहीं बनाए थे इन चीजों के लिए। कुछ कुछ जगहों जहां मुझे लगा कि ये इम्पोर्टेंट है तो मैं उसको, जो हमारा विंडोज का स्निप टूल होता है वहां से मैं कॉपी पेस्ट करके आई स्टोर्ड इन अ डॉक्यूमेंट। तो वैसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हो गया उसका कोई भी सवाल आता था तो आई न्यू कि ये एग्जाम में आ सकता है, तो मैं उसको वैसे स्टोर कर लेता था ताकि एग्जाम के दो दिन पहले आई कुड रिवाइज इट वेरी इजीली। एंड मुझे 10 you know if I've given 50 tests तो मुझे 50 tests खोल के देखने नहीं पड़ेंगे। Right, last two question you can ask, then we will conclude the session. सर आई एम बिगिनर सर, बहुत बार मैंने सुना टॉपर लोग से कि आपको पढ़ने से इस पे ध्यान देना चाहिए कि आपको क्या नहीं पढ़ना है और कहाँ तक आपको पढ़ना चाहिए, सर आप क्या इस पे कुछ एलोबरेट कर सकते हैं कि व्हाट नॉट टू रीड? सी एट द एंड ऑफ द डे आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है ये आपके यूपीएससी सिलेबस से ही आता है, ठीक है, एंड आपके पास्ट ईयर क्वेश्चन से आता है। सो यू हैव टू कीप बोथ ऑफ दीस थिंग्स हैंडी। आप पहले से सिलेबस को अच्छे से पढ़ के रखिए और ये देखिए कि क्या सवाल पहले आ रखा है इस सिलेबस की लाइन से, ठीक है, वहां से आपको पता चलेगा कि अच्छा यू हैव टू रीड एनवायरमेंट एंड ऑर्गेनाइजेशन, वहां से आपको पता चलेगा कि वहां पे आपको नेशनल पार्क्स और ये सब पढ़ने हैं, ठीक है, एंड वहीं से आपको पता चलेगा कि मे बी यू नो देयर आर अ कपल ऑफ थिंग्स दैट यू डोंट हैव टू स्टडी, या अगर पढ़ना भी है तो वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बिकॉज उसमें से शायद सिर्फ एक या दो सवाल आ रहे हैं, तो मैं उसके लिए अगर मैं पढ़ने के लिए जाऊंगा भी तो कॉस्ट बेनिफिट अच्छा नहीं है। So based on the weightage that UPSC has given in the past years to that particular syllabus line or the topic in that syllabus, आप ये decide करेंगे कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। Sir हमें mains के लिए और optional के लिए जो mains के test series होती है वो कब लगानी चाहिए? And sir आपने approximately कितने test दिए थे mains के लिए? So that एक mains के लिए जो मेंस के लिए आई वाज ऑलरेडी राइटिंग आंसर्स बिफोर प्रीलिम्स, मतलब बट मेरे से वो 5 क्वेश्चंस डेली या 4 वाला चल रहा था। आफ्टर प्रीलिम्स आई टुक अ फुल फ्लेज्ड टेस्ट सीरीज, तो मैंने 2 टेस्ट सीरीज ले रखी थी अक्रॉस, मतलब सारे मेरे ऑप्शनल मिला लो और मेरे वो मिला लो जीएस एंड एसए, आई गेव अराउंड 35-40 टेस्ट, फुल लेंथ टेस्ट 3 घंटे वाले। एंड सोशियोलॉजी भी मैंने शायद 2-3 क्वेश्चंस, 2-3 पेपर्स लगा लिए थे 3 घंटे वाले बिफोर प्रीलिम्स इटसेल्फ, बट मोस्टली बाकी 10-12 टेस्ट मैंने आफ्टर प्रीलिम्स ही लगाए थे। सो गाइस आई थिंक वी मस्ट कंक्लूड दिस सेशन। और सर क्या हमें टॉपर को डायरेक्टली फॉलो करना चाहिए? फॉर एग्जांपल अगर मैंने लक्ष्मीकांत पढ़ लिया है तो क्या मुझे अनुदीप दुर्शेट्टी सर के पॉलिटिकल नोट्स जो मेंस के वो डायरेक्टली जंप करना चाहिए या फिर मुझे खुद से बुक पढ़ के तब देखना चाहिए, कैसे रेफर करना चाहिए टॉपर नोट्स? तो इफ यू आर फॉलोइंग अ पर्टिकुलर, इफ यू आर फॉलोइंग अ पर्टिकुलर नोट देन गो विद दैट नोट, ठीक है, इफ दैट वर्क्स फॉर यू। मेरी स्ट्रेटजी ही यही थी कि मैंने लक्ष्मीकांत के बाद बाकी सीनियर्स के नोट्स उठा लिए थे, दैट वर्क्ड फॉर मी। इफ इट्स वर्किंग फॉर यू गुड, इफ इट्स नॉट देन यू नीड टू फिगर आउट अ डिफरेंट वे दैट सूट्स यू, राइट? So guys, we are concluding this session. Also, I want to make an announcement, like tomorrow we have another session with Yuvraj Bhaiya. He's, I think, cleared this exam in 6 attempts. So also, Shivam, I want to add some points, like after interacting in 25-30 UPSC topper of this year, so he analyzed why most of the aspirants have bhatke hue hain. So I want to suggest you some particular thing, like Aditi said that uski jo friend hai 13-14 hours pad rahe hain, so number of hour doesn't matter until you are not revising the things which you have studied. So apne dashboard pe aap likh sakte hain, like if you are not revising the things, that means you are not studying. I was also speaking to the forum as owners, so this is the number one thing you have to mention, ki matlab agar apan session kar rahe hain so that means किसी एटलीस्ट एक को भी उसका बेनिफिट होना चाहिए। सो टू थिंग यू मस्ट मेंशन, रिविजन इज मस्ट एंड सेकंड इज रेयरेस्ट ऑफ ह्यूमन क्वालिटी इज कंसिस्टेंसी। सो इफ यू आर नॉट कंसिस्टेंट इन दिस यूपीएससी एग्जाम तो आप भूल सकते हैं कि आप कोई रैंक अचीव या फिर लिस्ट भी नाम आ सकता है। सेकंड थिंग, मैनी पीपल हैव दिस डिलेमा की मीन्स की टेस्टिंग करनी है नहीं करनी। सो अकॉर्डिंग टू मी, एज पर माई एक्सपीरियंस, आई वॉन्ट टू सजेस्ट की फर्स्ट go through the syllabus by heart, and after going through the syllabus
I want you all to prepare notes of each and every keyword mentioned in the syllabus, especially for the mains. And third thing, before joining any main test, because वहाँ पे आपका काफी पैसे खर्च होने वाले हैं, so I want to suggest you कि at least जो UPSC के PYQs हैं, previous year questions, जब आपका mains का syllabus का एक एक keyword के ऊपर आपके notes बन जाए, suppose we have poverty in GS2, तो आपको उसका भी dimensions कैसे break करने, I want to give you a brief, कि poverty हो गया, आप दो line World Bank की definition आपकी poverty पे, उसका SDG 1 आपने mention कर दिया, end poverty in all forms. Then you can mention the types of poverty, relative absolute, measures कैसे कर सकते हैं, third आ गया. फिर mostly आप PYQ देखेंगे तो उसमें पूछता है mostly regarding the causes of poverty. तो उसमें आप social factor दे सकते हैं, demographic factor दे सकते हैं, population बढ़ रही. So this is the main brief I want to give you. तो जो उसमें आप government initiative देख सकते हैं कि poverty के regarding क्या क्या government initiative है. और ऐसे ही आप पॉवर्टी का इफेक्ट देख सकते हैं हेल्थ के ऊपर, पॉवर्टी का इफेक्ट, तो आपके डायमेंशन कवर हो गए 2 से 3. तो इन दिस वे यू कैन प्रिपेयर योर नोट्स. सो आई मेंशन दिस पॉइंट्स बिकॉज आफ्टर हियरिंग लॉट्स ऑफ द क्वेश्चन ये एनालाइज हुआ है कि बच्चे बहुत ज्यादा हुए हैं लोग, स्पेशली द बिगिनर्स, एंड दे आर स्पेंडिंग 3 to 4 years इन दिस यूपीएससी जर्नी. सो दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड एंड थैंक यू शिवम फॉर प्रोवाइडिंग योर वैल्यूएबल टाइम. थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी टू द प्लेटफॉर्म. ओके. So I am ending this session. Bye bye. भाई जब भागोगे ना ऐसे दबा के और ऐसी डायरेक्शन में भागोगे जहां कोई नहीं भाग रहा और तुम जैसा भाग नहीं पा रहा क्योंकि देख के डर रहे हैं कि यार ऐसा भागूंगा तो गिर जाऊंगा, स्टेबिलिटी नहीं मिल रही, तब ऐसी सक्सेस मिलेगी जितना वो लोग पूरे लाइफ में नहीं, आपको पता चलेगा आप 3 साल में